नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर अमरीश कारी। आपका अपने YouTube चैनल हेल्दी सब्सक्राइबर्स पर स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे होम्योपैथिक मेडिसिन एडल 7 के बारे में, जो कि एक पेटेंट मेडिसिन है। कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन का कॉम्पोजिशन है। ये दवाई कहाँ काम आती है, जानने के लिए वीडियो पूरा देखिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाली हेल्थ रिलेटेड वीडियो से आप अपडेटेड रहें। दोस्तों, ये दवाई सभी टाइप की खांसी में पेशेंट को दी जाती है, लेकिन स्पेशली ड्राई कफ में ये दवाई ज़्यादा इफ़ेक्टिव रहती है। वूफिंग कफ में भी इसे पेशेंट को दिया जाता है। कोल्ड या फ्लू के कारण अगर पेशेंट को खांसी होती है तो उसमें दवाई देने से काफ़ी राहत मिलती है पेशेंट को खांसी में। दोस्तों, एडल 7 एंटी माइक्रोबाइल का काम करती है। अगर पेशेंट को ये दवाई दी जाए तो खांसी तो ठीक होती है, साथ ही जो लायरेंक्स में इन्फेक्शन होता है, यानी पेशेंट को अगर इन्फ्लामेशन आती है तो खांसी होने पर पेशेंट के अंदर जो म्यूकस जमा हो जाता है, ये दवाई उसे बाहर निकालने में मदद करती है। इसके अलावा ये दर्द में भी काम आती है। अगर पेशेंट को खांसी में छाती पर दर्द होता है, गले में कोई दर्द होता है, इन्फ्लामेशन आती है, इन्फेक्शन होता है, इन सब को ठीक करने में ये दवाई बहुत इफ़ेक्टिव रहती है। पेशेंट को अगर हार्ड ड्राई कफ हो और उसके साथ फीवर हो तो उसमें भी ये दवाई ज़्यादा इफ़ेक्टिव रहती है। अगर पेशेंट को रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन के साथ साथ अस्थमा भी हो, एक्यूट क्रोनिक अस्थमा हो, तो दोनों में ये दवाई इफ़ेक्टिव रहती है। चलिए अब जानते हैं कि इसमें कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन डाली गई हैं जो ड्राई कफ। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं कि इसमें कौन सी ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन डाली गई हैं जो सभी टाइप की खांसी को ठीक करने में मददगार रहती हैं, साथ ही खांसी के कारण आई कंप्लेंट्स को भी ठीक करती है। दोस्तों, इसमें सबसे पहली एक जर्मन दवाई जो डाली गई है वो है अर्मोरेशिया। ये एंटीमाइक्रोबाइल का काम करती है। पेशेंट को अगर खांसी के कारण कोई भी परेशानी आती है या फिर इन्फेक्शन होता है, इन्फेक्शन को ठीक करने में ये दवाई बहुत मददगार रहती है। अगर पेशेंट का इन्फेक्शन ठीक हो जाता है तो उसके बाद खांसी भी पेशेंट की ठीक हो जाती है। दोस्तों, इसमें जो अगली दवाई डाली गई है वो भी एक जर्मन दवाई है, ओरम मैक उसे हम बोल सकते हैं। पेशेंट को अगर इन्फेक्शन के कारण कोई भी परेशानी आती है, पेशेंट को अगर ब्रोंकियल इन्फेक्शन हो, उसके साथ सोर थ्रोट हो या फिर बर्निंग पेन हो, सेंसेशन होती हो बर्निंग की, तो ऐसे केस में ये दवाई देने से पेशेंट को काफ़ी राहत मिलती है, साथ ही खांसी भी ठीक होने लगती है। अगली जो दवाई इसमें डाली गई है वो है ब्रायोनिया एल्बा। खांसी के लिए जो सूखी खांसी होती है उसमें ये दवाई बहुत इफ़ेक्टिव रहती है। ड्राई कफ के साथ साथ अगर पेशेंट को फीवर हो या फिर कोल्ड फ्लू के कारण अगर पेशेंट को खांसी हो, तो ऐसे केस में ये दवाई बहुत इफ़ेक्टिव रहती है, फीवर में भी। या फिर पेशेंट को अगर सोर थ्रोट हो तो उसको भी ठीक करने में दवाई बहुत मददगार रहती है। ड्राई कफ में इसे स्पेशली पेशेंट को दिया जाता है। दवाई की बात की जाए तो इसमें कोकस डाली गई है, जो खांसी के साथ साथ अस्थमा को भी ठीक करने में बहुत इफ़ेक्टिव दवाई रहती है। वूफिंग कफ में भी इसे पेशेंट को हम दे सकते हैं। ऐसे केस में दवाई बहुत इफ़ेक्टिव रहती है। दवाई जो इसमें जेल्समीडियम डाली गई है, एक बहुत इफ़ेक्टिव दवाई रहती है होम्योपैथी में। फीवर के साथ साथ पेशेंट की खांसी को भी ठीक करती है, इन्फेक्शन को भी ठीक करती है। जेल्समीडियम को हम सिर दर्द में भी दे सकते हैं। अगर पेशेंट को खांसी के साथ साथ सिर में दर्द हो तो उसमें भी राहत मिलती है पेशेंट को। अब इसकी हम डोज की बात कर लेते हैं कि इसे लेने का तरीका क्या रहता है। अडल्ट्स में अगर पेशेंट को सूखी खांसी हो, वूफिंग कफ हो, अस्थमा हो, तो हम इसे दिन में 3 बार देते हैं। इसकी 20 ड्रॉप्स 1/4 कप पानी में डालकर खाना खाने से पहले लेनी होती है। बच्चों में भी दिन में 3 बार दी जाती है, लेकिन इसकी हाफ डोज रह जाती है, यानी 7 से 10 बूंदें ही बच्चों को देनी चाहिए। दोस्तों, अगर आपको खांसी से संबंधित लंबे समय से कोई बीमारी है ना, अगर सांस से संबंधित कोई बीमारी है जिसमें ड्राई कफ या फिर इन्फेक्शन हो, या फिर पेशेंट को रेस्पिरेटरी पाथवे में इन्फेक्शन हो, तो एक बार अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर ले लें। नहीं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर हमसे संपर्क कर इलाज या सलाह ले सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में हमें बताएं कि हमारी वीडियोज़ आपको कैसी लगती हैं। थैंक यू।